और आप हैं हमारे मंडलाधीश जो ग्राम महिरा से पधारे हैं श्री ज्ञानू शिवहरे जी और सीताराम पहलवान जी। आपके यहाँ भी ग्राम महिरा में 15 जनवरी से भव्य रामलीला का आयोजन है 3 दिवसीय। 51 मुद्राएं आपकी ओर से, बहुत बहुत धन्यवाद। नहीं ले हो तो दे यार थोड़ी। बहन खा रहे हो अकेले अकेले, हम लोगों को नहीं दे रहे हो। हम लाभ दो। नहीं आप निकाल के दो ना। वहां क्या रखे हो? अच्छा पीछे वाली जेब में रखी है। हाँ, ये कवर अच्छा करती हो तुम। सुनो, इनके बातों के चक्कर में ना लगो। तुम ऐसा काम करो, जिस काम के लिए आए वही काम करेंगे। सीधे महाराज के महलों में जाएंगे। चलो अच्छा क्या करियो? एक दे दो तो हक दो। ये इस तरह की बातें ना किया करो हम दोनों से। ऐसे करा तो यहाँ का कहाँ का यहाँ का वहाँ का हम तुम्हें बकरी दिख रही क्या? बिना सफेद मुझे तो लग रहा है कि बर्र छेरी है घुसा रहे। हम लोग दोनों लड़कियां हैं। लड़कियां हो? हाँ। मजा नो बरबरी छेरी है। बिना पूछे जाचे कहाँ घुसी जा रही हो? काहे जा रही हो? इधर तुम ही क्या मतलब कहे नहीं है पूछी। सुनो तो सुनो तो। हाँ इधर आओ। हाँ बताओ जी। हाँ बताओ ना। अमन दबा काहे? नहीं कुछ होने बहुत थक गई हो। नाम पे कुछ होने लगेगा मुझे। कि छुओ ना मुझे, छुओ ना। ये बीमारी है क्या? अच्छा ये ठीक है। इस तरह की हमसे बातें ना करना, ना इस तरह के हमारे साथ में व्यवहार करना। हाँ। तुम जानते नहीं हो हम कौन हैं? पता है हम लोग कौन हैं? दासी। आए दासी खबरी में हगासी है। हगासी है तो वहाँ का खुड्डी घर में। अरे हम लोग दासियां हैं, दासियां। क्या कहा किया है मुझे समझ में नहीं आता है। दासी दासी दासी। अच्छा समझ गया। प्यासी हो? हाँ तुम्हारे खून के। हैंड पंप में जाओ। नहीं तुम्हारे खून के प्यासी हूँ। मुझे खून है ही नहीं है। सुनो, पानी भरो। प्यासी नहीं। हाँ दासी। अच्छा समझ गया। खांसी आती है तो गाँव जाओ, मैं डॉक्टर हूँ। हाँ कब सिरप मंगा दे, हम कब पी ले। बहु मारे जाओगे। फिर से बोलो क्या कह। तुम्हारे कानपुर में हड़ताल है क्या? दासी। अच्छा अब समझ गया बहन। समझ गया। हाँ। झांसी जाना है तो वहाँ जाओ ना। झांसी जाना है तो कहाँ जाए? टिकट घर में। टिकट घर कहाँ है? मैं मुंह में। तो बस मुंह के पास तो तुम्हारे आए हैं हम। नहीं हमें झांसी नहीं जाना है। हाँ फिर से बोलो क्या कह रहे। झांसी। अच्छा मुतासी हो? खबरी में मुत्ती हूँ है वहाँ का जाके मुता कोने में। बहन इसको उल्टा भी बोल दिया, नहीं सुनाई देता है हमको लगता रुको है। रुको मैं उल्टा बोलती हूँ। हाँ पता है हम लोग कौन हैं? हाँ जौन हो? कौन जौन हो? हम लोग हैं प्यासी। अच्छा दासी। हाँ ये बात है दासी। और हाँ? आप है भाई श्री मुनीम गुटकुआरा से, इनकी ओर से 11 मुद्राएं हमारे हास्य कलाकार को प्रदान है। बहुत बहुत साधुवाद। धन्यवाद भैया मुनीम। सुनो, तुम्हें बन जा। अच्छा ये बताओ तुम कौन हो? इस तरह से हमारी रास्ता रोकने वाले। तुम हो दासी? हाँ तो मैं हूँ दासा। दासा? ये दासा क्या होता है? तुम दासी मैं दासा। दासा नहीं सुना है मैंने, दास सुना है। तो मैंने भी है? हाँ यहाँ का एक है माँ पुला के छान। सुनो बहन। अच्छा मुचर रहा है भालू। सुनो हाँ तुम इसको धीरे से उलझा के रखो। मैं पीछे से जाती हूँ। क्या है कि ये पता सुनना नहीं। ले देखिए। हाँ, कुछ ठीक। हुआ आपस में सुनो बताते ही हैं। इधर आओ, आगे आओ, हम तुम्हें बताते हैं। इसको रख दो भाई। या न धर हो। ये क्या है? यहाँ का देख लिया।
हाँ हाँ पाछे आँखी लगी मुझे। हाँ, मालूम है। हाँ। ये क्या है? ये समझावन लाल है, तो ऐसा करो, तुरंत समझाने लगता है। कहे हे छू देख, मैं कहा जा आँखियाँ ढूंढती हूँ पाछे कहाँ लागी। दिखाई नहीं देती हैं। ए सुनो, इधर सुनो। फिर हाथ न लगा, मैंने मना कर दिया। ये दास नहीं सुना है, ये न दासा दासा सुना है। ड्यूढ़ीवान बहादुर जवान खाया पिया पहलवान, द्वार पार आर पार लगातार बार बार, सुना है? हाँ, समझ पहलवान सुना है, वो आप दिख रहे हो। आई है, खाया पिया जवान भी सुना है, आइए ये भी समझ में आ द्वार गया। पार भी सुना है। ये वार पार क्या होता है? वार पार नहीं जानती हो? नहीं। अंदर की बात बाहर, बाहर की बात अंदर। ए बहन समझ गए? समझ गए। क्या समझे? चुगलखोर। हाँ, ये पक्का चुगलखोर है। चुगलखोर। चुगलखोर होगी तेरी जिज्जी। ए होश में बात करना। हम होश में बात करे। मैं मेहरिया बहुत खराब हूँ। महूम मेहरवा बहुत खराब है। तुम मेरवा हो? तुम मेहरिया हो? हाँ, हाँ मेरवा हो। आओ, कल से साड़ी पहन के आना मंच में। साड़ी मेहरवा नहीं पहनता, मेहरिया पहनती है। अच्छा, हाँ, सुनो, हाँ, ऐसा है, हाँ, हम तुमसे प्यार से कह रही हैं। प्याज से? प्याज से नहीं, प्याज महंगी है। मोहब्बत से कह रही हैं। अच्छा, तुमको समझा रही हैं। मैं कह रहा हूँ ना, हाथ ना लगाओ मेरे। तुमसे प्यार से समझा रही हैं, मुझे अंदर जाने दो। बंदर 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 चबा लेगा। बंदर क्यों लाऊं? इसको जानते हो? हाँ, क्या है ये? पंजा। और ये पंजी। पंजी नहीं है। ये पंजी अगर है ना, तुमको गंजी कर देंगे अभी, समझ लेना। अच्छा। हाँ। नहीं, अंदर जाने दो हमको। अंदर पता है, जाके वहाँ रावला नहीं होता। रावला नहीं होना है। हाँ। आज ऐसी एक खुशखबरी की बात है, अगर तुम सुन लोगे ना। यहाँ का वहाँ ना घुसत जाने में एक मैं बताओ बाँ कर दे। अगर तुम सुन लोगे ना, हाथ उठाओ। हाय दैया, हाँ, अगर तुम सुन लोगे ना, हाँ। तो तुम भी खुशी के मारे फूले ना समाओगे। अबे कम फूलो हो। और फुला के मारो चाहता। अरे ये फूलना नहीं, हाँ, हृदय का प्रसन्न हो जाना, अच्छा गदगद हो जाना। अच्छा, गदगद हो जाऊंगा मैं। हाँ, गद्दा का हो जाऊंगा? ना डल्लप को। डल्लप का गद्दा हो जाऊंगा? हाँ। अरे वाह, तो मुझे नहीं बनना, नहीं तो मेरे ऊपर लोटोगे। अरे ये प्रसन्नता नहीं, हृदय का जो फूल होता है ना। अच्छा, अंदर की आत्मा। हाँ, अंदर अंतरात्मा तुम्हारी प्रसन्न हो जाएगी। ऐसी खुशखबरी है। अच्छा, पता है क्या? क्या है? अच्छा, इशारों में समझोगे? हाँ, इशारा ने इशारे की बात ना करो। काहे? मैं इशारेबाजी बंद कर दी है। एक बार एक को इशारा किया था, मान लाठी बगदा दिया गया था। कहाँ पे? कहूँ हो कहे बताऊं? अच्छा, बता दो कहाँ पे। तो घर माँ, तो बहनी का इशारा करो तो पप्पा ने मुझे भाव मार। तो देखो, सोच समझ के बोलो। अगर आज तुम बोलोगे ना, तो फिर हमारा भी मौका आएगा। हाँ, तो हम चौका मारेंगे सीधा। अच्छा ये बताओ, हाँ, तुमने हमारी जब जिज्जी का छेड़ो तो हाँ, तुम्हारी जिज्जी भाग गई थी का वही छेड़ो टाइम ना में? तो इशारा करो तो। हमारी जिज्जी का तब तुम्हारे पप्पा चले आए थे, पिताजी लाए लाठी, 50 लाठी मारी थी। मारा नहीं था, ऐसा क्यों कह रहे हो? मारी। हमारी जिज्जी की शादी तुम्हारे साथ में कराई तब थी। से मैंने इशाराबाजी बंद कर दी। अच्छा, तो अब इशारा ना करना, पर इशारे, हमारे इशारे को समझना। हाँ, तुम भी ना करो, नहीं तुमको भी कोई बगदा देगा। हमको नहीं बगदाएंगे, क्योंकि हमारे ऊपर महाराज की कृपा है। बगदी नहीं रहे। अच्छा, सुनो, हाँ, इशारे को समझना। आओ ठीक है। बहन, इशारे में समझाओ इनको। बता पूछी। देखो, आज महलों में आज महलों में लुलु लुलु लुलु। आज महलों में लूलू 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 लूलू, मतलब लूलू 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 लू, या लूलू लूलू कहा है? महलों में मतलब लूलू लूलू लूलू, पिल्ला खिलाए जा रहे हैं। पिल्ला नहीं तो कुतियां खिलाई जा रही। नहीं, अरे फिर से समझो। कुतिया ना बोलो, कुतिया जी बोलो, क्योंकि वो नारी है, नारी का सम्मान करना धर्म है। और इसी प्रस्तुति पर आप हैं भाई श्री संदीप राजपूत जी, एडवोकेट खड़ही लोधन। कहाँ है भूत? क्या हुआ? भूत कहाँ है? अरे भूत नहीं, संदीप राजपूत, एडवोकेट खड़ही लोधन। इनकी ओर से 51 मुद्राएं हमारे हास्य कलाकार और सखियों को प्रदान है। बहुत बहुत साधुवाद। देखो, हाँ, आपकी समझना। आओ। आज महलों में, आज महलों में, आज महलों में
धान फटकी जा रही है। धान नहीं तो तुम गेहूं फटके जा रहे हो तुम्हारे गेहूं घर। फटके जा रहे हैं। है तिली फटकी जा रही हो। ऐसे नहीं समझोगी। हाँ। बहन बताओ, हैं? ऐसे नहीं समझते क्या? हाँ, अच्छा, तो फिर तुम इशारा नहीं समझ पाते हमें हाँ, लगता हाँ, है। अच्छा ये बताओ, पढ़े लिखे हो? हाँ, पढ़े लिखे हैं। कितना? कक्षा 5 में 5 बार फेल हो गए हैं। कहाँ पढ़े हो? आड़ी बाड़ी में। आड़ी बाड़ी नहीं है, आंगनबाड़ी है। आंगनबाड़ी है। हाँ। समझे आड़ी बाड़ी है। बहन सुनो, आज आड़ी पता है, बाड़ी इसलिए क्यों? आज महलों में, हाँ तो न लगा। आज महलों में हाँ। पुत्रों का जन्म हुआ है। क्या हुआ? पागल कहीं की। क्यों? मुझको पागल समझती हो? हाँ बुद्धू समझती हो? हाँ। तो फिर ठीक है, कोई बात ही नहीं है। तो कहती रहो जो कहना हो। क्या कहा है मैंने? मुझे क्या मालूम, मैं पागल हूँ। अच्छा, तो फिर ठीक है, पागल हो। पागल नहीं नहीं, मुझे छोड़ दो। नहीं, मैं पागल हूँ। मुझे भूत आ जाते हैं। अबे समझ ढंग में। में तो मैं मुँह चुड़ैल। दो सौ भूत आ जाने बिरा। में दवा जाना था। भूत ना बुला दे तू। मुझे मंत्र आवत है। अच्छा। मैं तो चुटिया पकड़ ली ना। एक बार बहुत पछताई थी। हाँ। ए सुनो, हाँ। ऐसा है, पैसा है? पैसा नहीं मेरे पास। ये बताओ महलों अब में तक रहता खाए कौन नहीं है? हैं? महलों में रहता कौन है? महलों में दास रहते हैं, दासियां रहती हैं, कौन नहीं रहता? अरे महारानियां भी तो रहती हैं। हाँ, रानियां। तो महारानियों के पुत्र हुए हैं। ऐसा बताओ और ना। सुनो, हाँ। एक नहीं, हाँ। 2 नहीं, हाँ। 3 नहीं, हाँ। 4 हुए हैं। एक महारानी की। 3 महारानियों के। तीनों महारानियों के हुए हैं 4। 3 महारानी के। हाँ मैं समझा एक महारानी के। हाँ। फिर भी हिसाब गलत है। कैसे? महारानी 3 पुत्र 4 कैसे हो गए? हाँ? हिसाब लगाओ तुम। पेशाब कहे कराऊं? ए कहीं मुझे लागी है का? हर बार पेशाब कराओ। महाराज के दरबार में इस सुनो। तरह के शब्द ना बोलो, नहीं बहुत मारे। कह रही है पेशाब कराओ, पेशाब अच्छा कराओ। सुनो, हिसाब लगाओ। अच्छा हिसाब हिसाब। हिसाब हाँ कह रही है। पेन लिए हो? हाँ, पिंडियन हो तो बड़ो स्याही यहाँ से जाएगी। वो गई स्याही। हाँ, निकरी तो है। लगाओ। पेन ठीक है तुम और का? हमें करो, लगा था हिसाब मोदी लगाओ जी के यहाँ पहले। से लाइक किया। मुचर्र पे ना है। हाँ, लिखाओ हिसाब बड़े लगाओ। बड़े अक्षर लिखे। हिसाब लगाओ फिर। हाँ बताओ। यहाँ क्या? देखो हिसाब लगाना। हाँ। 1 के 1, एक के एक, 1 के 1, एक के एक, 1 के 2। 1 के 2 हो गए 112। हाँ। ये लड़का बच्चा है कि तुम मारे गेहूं के जैसे फैला काहे? दिए कि खेत में? काहे? लड़के बच्चे हैं, इतने नहीं होते किसी के। सुनो, दोबारा से हिसाब लगाओ। हाँ, लगाओ। 1 के 1, एक के एक, 1 के 2, 1 के 2, 1 के 1। एक के एक हो गए 121। हट। हाँ कहे। हमको लगता है तुम पढ़े नहीं हो, इसीलिए तुम और- 5 बार फेल हो गए थे। इसी प्रस्तुति पर आप है भाई श्री अजीत तबीयत खराब है का? अच्छा लगता है जैसे बुखार चढ़ी हो। हेलो। अरे ऐसे बोलो। इसी प्रस्तुति पर ये आ गए फलाने फलाने फलाने। आप है भाई श्री अजीत लम्बरदार, इनकी ओर से 21 मुद्राएं प्रदान है। बहुत बहुत साधुवाद। मैं 22 मुद्राएं लूंगा। 21 तो सब कोई लेता है। 1+ हम देंगे ना तुमको। सुनो तो, हाँ हिसाब नहीं लगाता। हाँ। ठीक फिर ना? से लगाओ हिसाब। हाँ तुमको हिसाब नहीं आ रहा, मुझे छींक आ रही है। सुनो, ठीक है। 1 के 2, 1 के 2, 1 के 1 1 के 1, और 1 के 1। 1 के 1, 1 के 2 और 1 हो हाँ। गए, मिला के हो गए 211। हट। कहे इतना मारेंगे तुमको अगर हिसाब नहीं सही से लगाया तो। कहे मारोगी? काहे ना मारेंगे? मारे जगह मारे का काम नहीं है भालू। तो हिसाब क्यों नहीं लगा रहे सही बता से? दे हमें। तो क्या करियो? हाँ। क्या करियो? एक है माँ, अच्छा, इससे बड़ा शस्त्र है हमारे पास में। एक मच्छर कच्चा ही जाए घर तक। सुनो, तुम्हें हिसाब लगाना है। हाँ फिर
मुझे तो ऐसा करो, हाँ तुम्हें कुछ बनना पड़ेगा। क्या? रानी। हट, कहे मैं रानी हूँ कि राना? अरे थोड़ी देर के लिए बन तुम जाओ, गाना गाओ, थोड़ी मुझको देर के लिए राना बन चुनना। जाओ ना। नहीं, मैं नहीं बनूंगा। बन जाइए। अरे हिसाब के लिए बन जाओ। कुछ होगा तो नहीं? कुछ नहीं होगा। एक पक्का? कष्ट, हाँ, एक पक्का। भी कष्ट नहीं मिलेगा आपको। हाँ ठीक है ता। हाँ, ठीक है, समझ लो कि मैं रानी बन गया। बन गया नहीं, बन गई हूँ। हाँ बन गई। वही मिस कॉल मार रही हो। ऐसे नहीं भाई, थोड़ा सा ओढ़ बेड़ ले, थोड़ा पर्दा होता है ओढ़ औरतों लूं? का। हाँ, अच्छा ठीक है। कहाँ घुसे रे? हेलो। और पुनः इसी प्रस्तुति पर आप है भाई श्री अजीत लम्बरदार, इनकी ओर से 21 मुद्राएं तीनों कलाकारों को प्रदान है। बहुत बहुत साधुवाद। ऐसे नहीं, अच्छे से ओढ़ो। ये कैसे ओढ़ रहे हो? आगे से ओढ़ी हूँ। मर्यादा करो, सर से भी ओढ़ना चाहिए। मर्यादा आगे से होती है ना। सर में भी पल्लू होना चाहिए। अच्छा, ये बात। सर में क्या कह रही हो? उल्लू होना चाहिए। पल्लू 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 मको घूंघट। अच्छा हाँ, ठीक है। अब अच्छी लग रही हो तुम। अच्छी लग रही हूँ मैं। हाँ, मतलब जो बने हो ना इस समय, हम्म। अच्छे लग रही हो। ठीक है, लड़का ढूंढ ले। वो कल महाराज का बुला। काहे के लिए? मैं मुर्रा भैंस हूँ। इस तरह की बातें ना करो। हाँ। हाँ। ओए, काहे? हाँ। जिनका नाम ले रहे थे वो नीचे बंद होगी क्या? हाँ। अच्छा, फिर तुम्हारी भावरे डरवा दी जाए। हट! काहे? अरे बन गई रानी। बन गई। आगे की कहानी बताओ। सुनो कहानी। मेरी रानी, सुनो कहानी। एक इनके पुत्र हुआ, हैं? ये सबसे बड़ी। आओ। हम मझली वाली, एक हमारे हुआ। हैं? तुम सबसे छोटी, तुम्हारे 2 हुए। हट! दो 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 हट! दो दो। तुम्हारे काहे ना 2 हुए? हैं? मैं कोई बकरी हूँ? छेरी हूँ? मेरे 2 हुए। मना बनूंगा रानी। तुम छोटी रानी हो ना, तुम्हारे इसलिए। 2 हुए, इसके 2 हुए, मैं जिंदा बचूंगा? और हमारे 2 नहीं, हमारे एक हुए। तुम्हारे इसी प्रस्तुति पर आप है भाई श्री संदीप राजपूत जी, एडवोकेट खड़ही लोधन, इनकी ओर से 51 मुद्राएं तीनों कलाकारों को प्रदान है। बहुत बहुत साधुवाद। हाँ, सुनो। हाँ। अरे आप समझे नहीं। मैंने जो बड़ी महारानी है ना, हाँ, हाँ। उनके एक। अच्छा। जो मंजली है के कई महारानी, अच्छा। उनके एक। और जो अच्छा। सबसे छोटी है ना सुमित्रा जी, हाँ, हाँ। उनके 2 हुए। छुटकू ये करके। बात है। हाँ। 43 गाल मना नहीं, मैंने लाल कर दो। अब सब बताओ ना। 3 हाँ। घंटा से समझ गए? पवारा पड़ रही हो। 3 हाँ। घंटा से। अब सुनो। जाओ, अब महाराज जी से कह देना। ठोंक ना, जब कहता हूँ फिर। सुनो तो, हाँ। अगर न समझे हो हाँ। तो बताओ। हाँ समझ गया मैं। नहीं, हम समझाना और अच्छी तरह से जानते हैं। मैं समझाए बहुत अच्छी तरह से जानत हूँ। ये अच्छा। देखो ना मुचर। ये तुम बार बार क्यों दिखाते हो हमको? यही रखा तो मैं। जा महाराज से कहना, हाँ। महलों से कुछ दासियां आई हैं अच्छा और खुशखबरी आपके देना दरबार चाह में रहे आई हैं, अच्छा आपसे मिलना चाहती है। और कुछ ना कहना, ठीक है। ये कहते ना कुछ दासियां आई हैं। अच्छा। महाराज के जीवन